जय हिंद। मैं अनुपंत मिसफायर के इस 5वें एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। बात करें कुछ चुनिंदा खबरों की तो अफवाहों के बाजार में एक खबर बहुत तेजी से फैल रही थी। इस खबर के अनुसार सरकारी कर्मचारियों को अपनी पेंशन से 20% गंवाना पड़ रहा था, लेकिन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अब इस खबर को सिरे से नकार दिया है। आपको याद होगा, हमारे बचपन में एक कार्टून बड़ा फेमस था, टॉम एंड जेरी शो और पोपाय द सेलर। इसके डायरेक्टर अब हमारे साथ नहीं रहे। इसके डायरेक्टर जीन डाइच 95 वर्ष के हो चुके थे और लंबी बीमारी की वजह से अब हमारे साथ में नहीं। तीसरी खबर में इंडियन गवर्नमेंट अब एक नया तरीका अपना रही है आईटी के लोगों को प्रोत्साहन देने के लिए। हाल ही में आपने देखा होगा, लोग अपने घरों में बंद हैं, इसीलिए जूम एक एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा चल रहा था और भी कई सारी कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशंस चल रही थी। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एप्लीकेशन चैलेंज लॉन्च किया है, जिसके तहत वो आपको इनवाइट कर रही है नई एप्लीकेशंस बनाने के लिए। एक ऐसी एप्लीकेशन जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सके, वीडियो कॉन्फ्रेंस में चैट कर सके, काफ़ी सारे लोगों को एक साथ जोड़ सके, और इसके लिए वो एक बहुत ही अच्छा इनाम जो कि 1 करोड़ तक जाएगा, उसको भी प्रपोजल में डाले हुए है। लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 30 अप्रैल, लास्ट डेट ऑफ आइडिया सबमिशन 7 मई और विनर का अनाउंसमेंट 29 जुलाई को होगा। ये एक अच्छा मौका है सारे डेवलपर्स के लिए और अपने दिमागों के घोड़े दौड़ाने का एक सुनहरा अवसर है। दूसरी ओर घोड़े दौड़ाने की बात से याद आया, विजय माल्या जो हिंदुस्तान छोड़कर दौड़ गए थे और अभी यूके में हैं थे, उनके लिए एक बहुत गहरा सेटबैक और इंडिया के लिए एक बहुत बढ़िया खबर कि 2014 से जिस आदमी के गिरेबान पे वो हाथ नहीं डाल पा रहे थे, अब लंदन के हाई कोर्ट ने विजय माल्या की जो रिक्वेस्ट की वे हिंदुस्तान ना भेजे जाएं, इसे सिरे से नकार दिया है। इसका मतलब जो आगे की आने वाली कार्यवाहियां होंगी उसमें बहुत मुमकिन है कि ये डिसाइड हो या आपके सामने ऐसी खबरें आए कि किस दिन विजय माल्या को हिंदुस्तान बुलाया जाए। अच्छा, हांगकांग में कोविड-19 के लॉकडाउन को ना मानने के लिए हिंदुस्तान का एक व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है। देखिए कितनी बड़ी बात है। यहाँ तो कर ही रहे हैं लेकिन वहां पे भी कर रहे हैं। दीपक कुमार को जेल हुई है क्योंकि ये कहीं से ट्रैवल करके आ रहे थे और उनको 14 दिन का क्वारंटीन कहा गया था, लेकिन उन्होंने क्वारंटीन नहीं माना, तो अब उनको 4 हफ्ते की जेल होगी। ये 4 हफ्ते की जेल क्वारंटीन के बाद, तो 14 दिन का तो क्वारंटीन, उसके बाद 4 हफ्ते की इनको जेल होगी। आगे की खबर में हम बात करेंगे 2 साधु जो कि पालगढ़ में मौत के घाट उतार दिए गए। जी हाँ, मॉब लिंचिंग का एक नया केस, एक नया इवेंट आपके सामने आया है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि गलतफहमी की वजह से 2 लोगों को क्रूरता से मार दिया गया। ये दोनों साधु जूना अखाड़ा के थे। इसमें इन साधुओं को प्रोटेक्ट करते हुए कुछ पुलिस वालों को भी चोट आई है, परंतु पुलिस के वहां पे होते हुए भी उस भीड़ को कंट्रोल करने में एडमिनिस्ट्रेशन नाकाम था। तो या तो जब ये खबर पुलिस वालों पे गई, वे समस्या का आकलन सही से नहीं कर पाए या वे तैयार नहीं थे इस तरह की किसी भी सिचुएशन के लिए। अब हमको दुख जरूर है कि इस तरह की सिचुएशन हुई है और एक साधु जो कि एक बड़ी पोजीशन समाज के लिए मानी जाती है, जो कि समाज के लिए निस्वार्थ सेवा करते हैं, उनके साथ अगर ऐसा हो रहा है तो ये दुखद है और कहीं ना कहीं ये दिल को कचोटता भी है। लेकिन आगे होने वाली ऐसी कोई भी समस्याएं, चाहे वो साधु हो, चाहे वो समाज का कोई व्यक्ति हो, इस तरह की अगर खबर दी जाती है पुलिस को, तो पुलिस किस तरीके से या एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से इसको समझे और किस तरीके से इसके ऊपर एक्शन ले, ये एक देखने वाली बात होगी। क्या हम इस इवेंट से कुछ सीखेंगे या आगे आने वाले ऐसे किसी भी इवेंट को रोकने के लिए क्या हम तैयार होंगे? अच्छा, दिल्ली में नेबसराय में एक डॉक्टर साहब ने आत्महत्या की है और उस आत्महत्या का दोषी उन्होंने अपने लेटर में एमएलए प्रकाश जरवाल को ठहराया है। एमएलए प्रकाश जरवाल आम आदमी पार्टी से एमएलए हैं। कहा यह जा रहा है कि डॉक्टर साहब जो विक्टिम है, राजेंद्र सिंह, ये दुर्गा विहार के रहने वाले हैं। डॉक्टर साहब डॉक्टरी के साथ साथ अपना क्लिनिक चलाते थे, उसके साथ साथ ये पानी देने का भी काम करते थे और एमएलए साहब ने इनसे पेशकश करी थी कुछ पैसे पहुंचा देने की, जिसकी वजह से हैरेस होके, टेंशन में आके इन्होंने आत्महत्या की है। खैर, इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो हमें आगे चल के ही पता चलेगा। इस बात पे हम लगातार नजर भी बना के रखेंगे। बहरहाल आगे की खबर में एक आदमी अरेस्ट हुआ है, इसलिए क्योंकि वो एक ऐसे बच्चे को बेचना चाह रहा था जो कि अभी पैदा नहीं हुआ है और ये सेलिंग फेसबुक के माध्यम से कर रहा था। तो ये पहली बार हुआ होगा हिस्ट्री में कि इतना ओपनली कोई इस क्राइम को अंजाम दे रहा था। खबर कुछ इस तरह से है कि अनबॉर्न
चाइल्ड की जो माँ है उनका अपने पति से तलाक हो गया था, और क्योंकि ये व्यक्ति जो अरेस्ट हुआ है ये चाहते थे कि ये जो महिला है इनकी दूसरी शादी हो, लेकिन क्योंकि वो गर्भवती थी और ये बच्चा अगर पैदा होता तो उनकी इस शादी में ये तकलीफ देता, इसीलिए इन दोनों ने सोचा कि इस बच्चे से ये निजात पाए, और इसको निजात पाने के लिए उनको फेसबुक से बढ़िया माध्यम कोई और नहीं मिला। तो सोशल कनेक्टिविटी देख रहे हैं, सोशल कनेक्टिविटी केवल हम और आप ही नहीं इस्तेमाल कर रहे, इस तरह से भी इस्तेमाल की जा सकती है। मीनवाइल एजाज खान फिर न्यूज में है। एजाज खान एक एक्टर हैं और कुछ फिल्मों में नजर आए हैं साइड रोल्स करते हुए, शायद कुछ सीरियलों में भी हैं। पर्सनली तो मैं इतना उनकी एक्टिंग मैंने देखी नहीं है, लेकिन मैंने उन्हें फेसबुक में ज्यादातर हिंदू मुस्लिम मुद्दों पर बात करते हुए ही सुना है। बात करते हुए क्या, मैंने उन्हें भड़काऊ भाषण देते हुए सुना है, और इसी वजह से वो फिर से न्यूज में है। एजाज खान फिर अरेस्ट कर दिए गए हैं। एजाज खान साहब इससे पहले भी कई बार धमकी और भड़काऊ भाषण देते रहे हैं, नॉनसेंसिकल ज्यादातर, लेकिन कभी भी किसी भी मुद्दे को उठा के उनका हमेशा एक तरह का विलाप रहता है कि मुसलमानों के साथ बुरा हो रहा है या हिंदू कुछ ऐसा कर रहे हैं। मुझे ये पूरी उम्मीद है कि एजाज खान शायद इस झाड़ के बाद थोड़ा संभलें, थोड़ा दिमाग से काम लें, थोड़ा बेहतर सोचे, समझदार बने और ये बेवकूफियां छोड़ें। शायद इसीलिए कहा जाता है कि आपके पास काम होना चाहिए और आपको काम अच्छी तरीके से करना आना चाहिए। अगर आपके पास काम अच्छी तरीके से करने की सलाहियत ना हो और आपके पास काम ना हो तो आप इन्हीं तरह की फालतू की चीजों में लगे रहते हैं। आखिरी खबर में हम बात करेंगे योगी आदित्यनाथ जी की। योगी आदित्यनाथ जो सीएम हैं उत्तर प्रदेश के, उनके पिताजी का स्वर्गवास हो गया। जिस समय योगी आदित्यनाथ जी के पिता का देहांत हुआ एम्स में, उस समय सीएम साहब एक मीटिंग ले रहे थे। कोविड-19 जो सिचुएशन यूपी में है उससे किस तरीके से निपटना है और आगे की क्या कार्यवाहियां हो सकती हैं, उन सब के ऊपर खबर मिलने के बाद भी उन्होंने यह निर्णय लिया कि वे अपने पिता के अंतिम संस्कार में नहीं जा पाएंगे, क्योंकि उनके ऊपर काफ़ी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। अपनी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए एक बेटा जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण पोजीशन में है, जिसके एक कहने पे कई सारी तैयारियां ऐसी हो सकती थीं जिससे वे डायरेक्ट अपने पिताजी के अंतिम संस्कार में पहुंचे, उन्होंने ये निर्णय लिया कि वे अपनी जिम्मेदारियों को ज़्यादा महत्व देंगे। देखिए, ये बात कहीं ना कहीं आपके जज्बे को भी मजबूत करती है कि आज भी हिंदुस्तान में इस तरीके से अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का जज्बा लोगों के अंदर है। जब हम योगी आदित्यनाथ जी की ये बात कर रहे हैं तो इसी से जुड़ती हुई, एडमिनिस्ट्रेटर्स से ही जुड़ती हुई हमारी आज की कहानी है। आज की जो कहानी है वह नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड है, हिंदुस्तान के नॉर्थ ईस्ट वाले हिस्से को, क्योंकि हमारे हिंदुस्तान में ज़्यादातर हिस्ट्री मौखिक रही है, बोलता हुआ इतिहास रहा है। राम आपका इतिहास है, महाभारत आपका इतिहास है। यह माइथोलॉजी का हिस्सा उतना नहीं है जितना इतिहास का हिस्सा है, लेकिन उस इतिहास को माइथोलॉजी बताकर या झूठ बताकर आपसे दूर कर दिया जाता है ताकि आपकी अपनी पहचान टूट जाए। और हम यहां से हमेशा कोशिश करते हैं कि आपकी पहचान और हमारी पहचान वैसी ही बनी रहे जो कई हजार सालों से है। तो आइए बात करते हैं 17वीं शताब्दी की। 17वीं शताब्दी में असम में अहोम डायनेस्टी का राज्य था। उस समय वहां के राजा प्रताप सिंघा थे और उनकी कमांडर इन चीफ एक महिला थी। इनको जब पुत्र प्राप्ति हुई, उस पुत्र का नाम रखा गया लचित डेका, क्योंकि लचित बचपन से ही बड़े होनहार थे और क्योंकि उनकी माताजी अपने आप चीफ थी आर्मी की, तो आर्मी ट्रेनिंग बचपन से ही उन्हें मिलती रही। जब वे बड़े हुए तो लचित डेका ने राजा जयध्वज सिंघा, जो प्रताप सिंघा के बाद राजा हुए, उनके अंडर आर्मी को ज्वाइन किया। आर्मी को ज्वाइन करते हुए वे स्कार्फ बियरर बने। स्कार्फ बियरर एक ऐसी पोजीशन थी जो कि राजा के पर्सनल कमांडर्स में शामिल होती थी। स्कार्फ बियरर के बाद उन्हें सुप्रिटेंडेंट बनाया गया रॉयल हॉर्सेस का। सुप्रिटेंडेंट ऑफ रॉयल हॉर्सेस के बाद इन्हें फिर प्रमोट किया गया सुप्रिटेंडेंट ऑफ रॉयल गार्ड्स की तहत। बहुत ही छोटी ही उम्र में लचित सुप्रिटेंडेंट ऑफ रॉयल गार्ड्स हुए। सुप्रिटेंडेंट ऑफ रॉयल गार्ड लचित डेका राजा चक्रध्वज के समय में बने। राजा चक्रध्वज का समय 1663 से लेकर 1669 तक का था। तो मुगलों का अटैक आसाम में 1662 से शुरू हो चुका था
और यूं कहें कि जनवरी 1662 से मुगलों ने आसाम पर अटैक करना शुरू कर दिया था। मुगलों की फौज मीर जिमला दो, जिन्हें नवाब मुज्जम खान भी कहा जाता था, की अगुवाई में अहोम डायनेस्टी की कैपिटल तक पहुंच गई थी। परंतु ये राजा को नहीं हरा पाए। राजा बहुत ही खूबसूरती के साथ अपनी फौज को लेकर पहाड़ों से गोरिल्ला वॉरफेयर करने लगे, जिसकी वजह से एक तो युद्ध बहुत लंबा हो गया और बराबर मुगल फौज को शिकस्त पर शिकस्त मिलनी शुरू हुई। मुगल फौज का बहुत नुकसान हो गया और इससे बौखलाकर मुगलों के जनरल ने एक ट्रीटी साइन की, जिससे जो ये एक फ्रेंडशिप ट्रीटी होती थी, और वे वहां से बाहर निकल गए। लेकिन अभी भी अहोम डायनेस्टी का एक बहुत बड़ा हिस्सा मुगलों के अंडर आ गई। इसी वजह से 1663 में जब राजा की डेथ हुई, वे तो बड़े नाखुश थे। इसीलिए उन्होंने मरते वक्त अपने सक्सेसर राजा चक्रध्वज से यह कहा कि उन्हें ये जमीन वापस जीतनी है, उन्हें मुगल डायनेस्टी को अपनी जमीन से पूरी तरह बाहर करना है। 1667 में राजा चक्रध्वज ने लचित, जो अब बुर्फकान हो चुके थे, उनका एक प्रमोशन और हो चुका था, अब वे लचित बुर्फकान, और अब इसी नाम से वे इतिहास के पन्नों में दर्ज किए गए। लचित बुर्फकान को ऑर्डर्स मिले अगस्त 1667 में कि उन्हें मुगल डायनेस्टी को अहोम डायनेस्टी की जमीनों से बाहर निकाल देना है, और नवंबर 1667 में लचित बुर्फकान ने यह कर दिखाया। अगस्त में ऑर्डर मिले और नवंबर तक उन्होंने मुगलों को गुवाहाटी से बाहर निकाल दिया। इस हार के बाद औरंगजेब आलमगीर बहुत ही ज्यादा नाखुश थे, वो झल्ला चुके था। तो औरंगजेब ने 1668 में राजा राम सिंह कछावा, जो आम्बेर के थे, इन्हें जनरल बनाकर मुगल फौज वापस अहोम डायनेस्टी को हराने के लिए भेजी। राजा राम सिंह कछावा जिस फोर्स को लेके गए थे, उस फोर्स के बारे में मैं आपको बता दूं, ये 71,000 मुगल ट्रूप्स थे। कहा जाता है कि लचित बुर्फकान एक बहुत ही कुशल जनरल भी थे, लेकिन उनके पास फौज कुछ हजारों की ही थी। तो उन्होंने अपना जो युद्ध का तरीका था उसे गोरिल्ला वॉरफेयर से, पहाड़ों की सहायता से, जंगलों की सहायता से, नदी की सहायता से उन्होंने अपना एक ऐसा युद्ध नीति तैयार की जिसे तोड़ पाना राजा राम सिंह के लिए भी बहुत मुश्किल हो गया। राजा राम सिंह का यह कहना है युद्ध हारने के बाद कि मैंने पहली बार ऐसा देखा है कि एक ही आदमी हर फ्रंट पर लड़ रहा हो और उसकी युद्ध नीति में एक जरा सी भी गुंजाइश नहीं थी गलती निकाल देने की। देयर इज नो लूपहोल इन हिज स्ट्रैटेजी, ये राजा राम सिंह का कहना था। बहरहाल आगे बढ़ते हैं युद्ध में। वहां से मुगलों की जो आर्मी आ रही थी वो बहुत बड़ी बड़ी शिप्स में आ रही थी। तो लचित बुर्फकान ने एक तरीका निकाला, उन्होंने अपनी छोटी छोटी नावें बनाई, और उन छोटी छोटी नावों को जब उन्होंने पानी में उतारा तो मुगल फोर्सेस की शिप्स जब तक एक तरफ मोड़ लेती तब तक उनकी फोर्सेस के ऊपर कई अटैक्स हो जाते। उनकी काफी सारी शिप्स तहस नहस हो गई, काफी सारे ट्रूप्स तहस नहस हो गए। 1671 में छोटे छोटे ऐसे कई सारे युद्ध जो बैटल ऑफ सराय घाट के नाम से जाना जाता है, वहां पे आके कल्मिनेट हो गए। ऐसे बहुत सारे युद्ध हर जगह चल रहे थे और उन सारे फ्रंट्स पर लचित की नजर थी। लचित बुर्फकान ने यह सुनिश्चित किया कि वो कोई सा भी फ्रंट खाली ना छोड़े और कोई सा भी फ्रंट हारे नहीं। इसी की वजह से 1671 में यह लड़ाई लगभग मुगलों की हार के साथ निश्चित हो गई थी। उसके बाद जब यह बात औरंगजेब के पास गई तो औरंगजेब ने अपने जनरल को कहा कि हाल फिलहाल उनसे दोस्ती कर लें और लड़ाई को खत्म करने की संधि पत्र साइन कर लें। लेकिन लचित के एक लेफ्टिनेंट ने मुगलों की इस चाल को भांप लिया और उन्होंने लचित को इससे आगाह कर दिया। उनको मुगलों पर कतई विश्वास नहीं था और इसी के चलते फिर एक बार युद्ध हुआ और 1672 में औरंगजेब की फोर्सेस पूर्णतः हार चुकी थी। उनके पास कोई और स्टैंड नहीं था, उन्हें रिट्रीट करना पड़ा, आधे से ज्यादा लोग मारे जा चुके थे। तो यह एक निश्चित हार थी जिसमें कोई संधि नहीं थी। अहोम डायनेस्टी ने यह सुनिश्चित कर लिया कि गुवाहाटी फोर्ट में
झंडा तो अहोम डायनेस्टी का ही रहेगा। औरंगजेब आलमगीर के अंडर जो ये दोनों अटैक्स हुए उसमें बहुत ही बुरी तरह और बहुत ही बेइज्जती वाली शिकस्त जब मुगल शासकों को मिली, तो उसके बाद वापस इन्होंने कभी आसाम की ओर रुख नहीं किया। आपको यह भी बता दें कि ये जो आखिरी युद्ध हुआ 1671 के बाद, उस समय लचित की हालत कुछ ठीक नहीं थी। लचित बहुत बीमार थे और आज के समय की अगर हम बात करें तो ऐसी अवस्था में युद्ध तो बहुत दूर की बात है, लोग अपने नित्य कार्यक्रम भी नहीं कर सकते। लेकिन लचित ने फिर भी तलवार उठाई। उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि जो भी लोग फौज का मनोबल तोड़ रहे हैं उन्हें वे अपने आप सजा दें। कहा जाता है कि उन्होंने अपने ही मामा को मौत के घाट उतार दिया क्योंकि वो फौज में डर का माहौल पैदा कर रहे थे। जब फौज ने देखा कि लचित इतनी बीमारी के बाद भी तलवार उठाए आगे बढ़ रहे हैं तो उनका मनोबल दुगना हो गया। उसी मनोबल के कारण उन्होंने एक भी मुगल को अपनी सरजमीन पर रहने नहीं दिया। आज आसाम में जो सभ्यता है वो सभ्यता उन चुनिंदा सभ्यताओं में से है जो बहुत ही कम इन्फ्लुएंस हुई है बाहर से, जो बहुत ही कम रूल की गई है किसी और के द्वारा। लचित बुर्फकान हमारा वह पूर्वज है जिसे हम सबको समझना होगा, जिसे हम सबको याद रखना होगा। उससे सीख यह लेनी होगी कि किस तरीके से ज्ञान अर्जित करना न केवल आपके लिए जरूरी है, वह आपके राष्ट्र के लिए भी कितना जरूरी है। वह भाव आपको सीखने होंगे, वह भाव हमको सीखने होंगे, वह प्रेम सीखना होगा अपने राष्ट्र से, अपने लोगों से। एक बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जब पहली बार मुगल फौज दस्तक देने आई, 71,000 की फौज थी और लचित बुर्फकान उनका सामना करने के लिए अपनी फौज के साथ खड़े थे, क्योंकि उनकी फौज चुनिंदा लोगों की थी, कुछ हजार लोगों की थी, और 71,000 की फौज, 71,000 की ट्रूप्स उनके सामने खड़े थे। तो लचित बुर्फकान, ये कहा जाता है कि उन्होंने कहा कि मैं किस तरीके से इस युद्ध को जीतूंगा, किस तरीके से मैं अपने राजा को जिताऊंगा, किस तरीके से मैं यह सुनिश्चित करूंगा कि मेरे लोग हारे नहीं, और किस तरीके से मैं अपने बुर्फकानी को साबित कर पाऊंगा। यह भाव है। जब आपके पास कुछ नहीं होता है तब आपका ज्ञान और आपका भाव आपको उन जगहों पर ले जा सकता है जहां पहुंचना नामुमकिन लिख दिया जाता है। आपका भाव अहम है। राष्ट्र भी एक भाव है, राष्ट्र एकता भी एक भाव है। राष्ट्र जो एक है अपनी सभ्यता से, जो राष्ट्र जो एक है अपनी संस्कृति से, राष्ट्र जो एक है अपने ज्ञान से, और राष्ट्र जो एक है अपनी मान्यताओं से। इसी राष्ट्र का एक पूर्वज लचित बुर्फकान। आज के एपिसोड में इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी मिस फायर के अगले एपिसोड में। तब तक जय हिंद।